नमस्कार, खबर से हटके में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं प्रीति सोनी। कुकिंग या क्राफ्टिंग में तो आपने एक्सपेरिमेंट सुने ही होंगे, लेकिन दैनिक जीवन के रोजाना के कामों में भी एक्सपेरिमेंट की कितनी गुंजाइश होती है और ये एक्सपेरिमेंट कितने कारगर होते हैं, इसका ताजा उदाहरण हाल ही में सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बना हुआ है। दरअसल एक महिला ने बीते दिनों अपने पड़ोसी से जुड़ा एक वाकया सोशल मीडिया पर शेयर किया है। स्टेला नाम की महिला ने बताया कि उसकी पड़ोसी एक दिन वॉश एरिया में वॉशिंग मशीन में कपड़े धो रही थी। फिर कपड़े सुखाने के लिए उसी ड्रायर में कपड़ों के साथ बर्फ के 3 टुकड़े भी डाल दिए। पड़ोसी की ये बात उस समय महिला को समझ नहीं आई। इसके बाद महिला कई दिनों तक अपने पड़ोसी को ये काम करते देखती रही। फिर एक दिन उसने इसकी वजह पूछी तो उसे उसकी बातें सुनकर यकीन ही नहीं हुआ। पड़ोसी ने महिला को बताया कि हम महिलाएं हर दिन ढेर सारे कपड़े धोते हैं, इसके बाद उन्हें सुखाते हैं और फिर आयरन करके वार्डरोब में रखते हैं। इस पूरी प्रोसेस में हमें सारा दिन निकल जाता है, लेकिन इन बर्फ के टुकड़ों ने उसकी आयरन के प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया था। पड़ोसी ने महिला को बताया कि वो कपड़े धोने के बाद वॉशिंग मशीन में ड्रायर से सुखाती हैं और जो सिलवटें रह जाती हैं उसके बाद अच्छे से उसे आयरन करना पड़ता है, लेकिन बर्फ की वजह से कपड़ों पर सिलवटें नहीं आती और उन पर आयरन करने की जरूरत नहीं होती। महिला ने बताया कि ड्रायर में सुखाने वाले कपड़ों के साथ ढेर सारी बर्फ अगर डाल दी जाए तो ड्रायर से गर्म हवा निकलती है और बर्फ तेजी से पिघलती है। लेकिन बर्फ पिघलने के साथ वो स्टीम भी पैदा करती है और स्टीम की वजह से कपड़ों की जो सिकुड़न होती है वो ठीक हो जाती है और कपड़े सूखने के बाद बिना सिलवटों के बाहर आते हैं। वो इस कंडीशन में होते हैं कि उन पर आयरन करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। इस तरह से काम आसान हो जाता है और समय भी बच जाता है। तो देखा आपने कितने काम के होते हैं ये एक्सपेरिमेंट।